अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट सईद और आप देख रहे हैं 7 स्टार अर्निंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में हम आपको वेलकम करते हैं और आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में हम बात करेंगे कि काइन मास्टर की एप्लीकेशन को यूज़ करते हुए आप अपने जो रिकॉर्डिंग है उस पर इको इफ़ेक्ट कैसे लगा सकते हैं। दोस्तों, इको इफ़ेक्ट अगर किसी को नहीं पता तो ये वो इफ़ेक्ट होता है जिसमें मतलब अगर बोलते हैं तो आपकी आवाज़ गूंजती रहती है थोड़ी देर के लिए। दोस्तों, ये इफ़ेक्ट आप अपने काइन मास्टर की एप्लीकेशन को यूज़ करके भी लगा सकते हैं। तो हम शुरू कर लेते हैं अपनी वीडियो को, कैसे हम इस इफ़ेक्ट को अपनी ऑडियो रिकॉर्डिंग पर लगाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, तब हम आ चुके हैं अपनी वीडियो की तरफ। दोस्तों, आपने करना क्या है, यहाँ पर प्लस के निशान पर क्लिक करना है, एम्प्टी प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों ये आपको अपने एक मेन स्क्रीन पर ले जाएगा। उसके बाद दोस्तों करना क्या है, आपने सिंपली कोई भी एक बैकग्राउंड चूज़ कर लेना है। मैं ये वाला बैकग्राउंड चूज़ कर लेता है। उसके बाद बैक किया, इसको हमने जो है एक्सटेंड कर देना है, लंबा कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपने करना क्या है, सिंपली आपने जी हाँ फ्रेंड्स, तो मैंने जो है एक रिकॉर्डिंग है जो वो उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया है। दोस्तों, आपने करना क्या है, जो रिकॉर्डिंग है आपकी उसको आपने 2 मरतबा सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप 2 मरतबा सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आपने करना क्या है, पहले और दूसरे वाली यहाँ पर इन दोनों में जो है रिकॉर्डिंग में थोड़ा सा बिल्कुल फ़र्क रख देना है, तकरीबन आधे से भी कम सेकंड का। दोस्तों, मैं यहाँ पर इतना रखता हूँ। उसके बाद हम चला के देखते हैं इसको। जब तक मेरे दोस्त सलामत हैं मेरी आंखों में कभी आंसू नहीं आएंगे। जब तक मेरे दोस्त सलामत हैं मेरी आंखों में कभी। जी हाँ फ्रेंड्स, तो हम यहाँ पर ये है जिसका जो है वक्फा ज़्यादा हो गया, हम थोड़ा करेंगे इसको। बिल्कुल थोड़ा सा आपने यहाँ पर रखना है और आपका जो इको इफ़ेक्ट है वो तैयार हो जाएगा। दोस्तों, इस तरह से आप अपनी रिकॉर्डिंग पर इको इफ़ेक्ट